ट्रावेल करने समय हो कि छुआ मानकर छोट मोट स्नैक्स हो जदि आप घर ये भाव किसी ना कि हेल्दी टिप्स कि ना कि हेल्दी स्नैक्स जब बनैक रखिपारे ना छुआ मानकर हेल्थ सहित बहुत ही भल टेस्टी खाଇବା खाईपारे जमीक कि बादाम बादाम को बहुत भल भाव ड्राई रोस्ट करी ड्राई रोस्ट करने कि लुण आउ कि चाट मसला को एड करके बहुत भल भाव में ठंडा हाँपाई देवी ठंडा हाँपर यही टाइट कंटेनर स्टोर करके रखी ना ये हूँ बहुत ही हेल्दी आम स्नैक्स तापरे काजू जोटा कि काजू को बहुत भल भाव अल्प टिके ड्राई रोस्ट करने अल्प किसी घी सहित या बहुत भल भाव में भाजी नेबी जहाँफल आम काजूटी बहुत भल भाव में चारिपट साइड बहुत भलसे भाजी किसी चटपटा फ्लेवर आने मुझे किसी गोलमरीच गुंड चाट मसला आउ कि अल्प किसी मु लुण को एड कर चाहिए ब्लैक सल्ट को एड करेंगे सबुड़ को बहुत भल भाव में कोट होगापर या साइड को रखी ना ठंडा हाँपर यही टाइट कंटेनर या स्टोर करवा यही भाव में छोट छोट भोक एवं छोट छोट स्नैक्स को बहुत भल भाव में हेल्दी भाव में आप रखिपारे जमी ट्रावेल हो कि छोट छुआ हो आप बहुत भल से स्टोर करेंगे 1 मंथ रु 2 मंथ पर्यंत तापर थर्ड रेसिपी है आमर मखाना जोटा कि कैल्शियम रे भरपूर मखाना को बहुत भल भाव ड्राई रोस्ट करने अल्प किसी घी सहित पुणी थे ड्राई रोस्ट करना जिते पर्यंत आमर मखानाटी बहुत भल भाव में भाजी जिते आमर मखाना बहुत भल से क्रंची हो भाव हाथ में जदि आप प्रेस करेंगे ताहले गुंड हो आमर मखाना बहुत भल भाव में भाजी सारी चटपटा फ्लेवर पर किसी चाट मसला किसी गोलमरीच गुंड आउ कि लुण एड करके बहुत भल भाव में गोले ना जहाँफल या ऊपर गोटे कोट आसीज खाइला बेले बहुत ही चटपटा लगे स्नैक्स खाइबा छुआ मैंने बहुत ही खुशी हे यही भाव में आमर बनीगला 3टा स्नैक्स जोटा कि पूरा पूरी हेल्दी प्रथमटी है आमर चीना बादाम तापर है सेकेंडटा है आमर काजू तापर है आमर मखाना 3टा जाक हूँ आम ड्राई फ्रुट्स ता सहित बहुत भल भाव में हेल्दी स्नैक्स उपर छोट छुआ बड़ एवं आप ट्रावेल करते यूज करेंगे।